तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग फिर से आ चुके हैं एक नए वीडियो में। आज हम लोग आए हैं उखड़ा में एक फ्रिज का प्रॉब्लम था। ये 300 लीटर फ्रिज था। इसका कंप्रेसर का टर्मिनल हो गया है बॉडी। तो ये कंप्रेसर चेंज करना था। कस्टमर दूसरा टेक्नीशियन को दिखाया था, फिर मेरे को कॉल किया, फिर मैंने नया कंप्रेसर लेकर जाकर वो कंप्रेसर को सेट कर दिया। तो ये देखो, ये कंप्रेसर नया निकाल दिया है। और निकालते समय मेरे दोस्त ने वारंटी कार्ड को देखो क्या किया है हालत इसका। तो इससे कोई प्रॉब्लम होगा नहीं, ठीक है। तो ये कस्टमर को मैंने दे दिया, इसको संभाल के रखना पड़ेगा। उसको 1 साल का वारंटी है, तब जाके उसको मिलेगा। फिर से सामान वामान सब चेक करके मैंने फिर कंप्रेसर को निकाल लिया। अब ये कंप्रेसर को फिट करना है। तो ये कंप्रेसर को अब डाल देता हूँ अंदर में फिट कर देता हूँ। अब इसका ओल्डिंग करना पड़ेगा। इसका कॉपर ओल्डिंग है, इसलिए भाई कोई टेंशन नहीं है, आराम से ओल्डिंग हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कॉपर टू कॉपर है, बस थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था, उसमें हाथ नहीं जा रहा था। बस ओल्डिंग फटाफट मैं कर देता हूँ। और ये होल्डिंग का टाइम में यार बड़ी दिक्कत हो रहा था, बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हुआ। जैसे मिले हो दूल्हा दुल्हन, दोनों तरफ बेनाम सी उलझन, जैसे मिले हो दूल्हा दुल्हन, दोनों की ऐसी हालत क्यों है, आखिर इतनी मोहब्बत क्यों है। तो ओल्डिंग होने के बाद अब हम लोग वैक्यूम में लगा दिए हैं। और इसका स्टेनर चेंज नहीं किए, क्योंकि कैपिलरी जो था एल्युमिनियम का था, तो इसको ओल्डिंग करने में दिक्कत होता है, इसलिए मैंने हटा दिया। इसको ओल्डिंग ही नहीं किया। छोड़ो यार, हटाओ। अच्छा से वैक्यूम करने के बाद इसको गैस चार्ज कर दूंगा, तो सब ठीक हो जाएगा।